बहुत ये तेज है, ये क्या है? रेलवे का तो सीट इतना तगड़ा होता है। देखा नहीं यहाँ उड़ गया है। बस ये देखा वो ऊपर ही लटक गया। हाँ, बिजली के ऊपर इसका ऊपर लटक गया, इतना ऊपर कैसे लटक गया? लगे देता कंप्लीटिंग में है ना। जल्दी हो गया। हाँ,